सर मुझे बैकलॉग्स हैं और एक सेमेस्टर में बैक भी है, साथ ही गेट का एग्जाम देना चाहता हूं, अच्छी रैंक आना पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है बेटा, जीरो से स्टार्ट करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे गोलानी, मेरे बहुत सारे बच्चे हैं जो कोविड के टाइम पर जिन्होंने अपनी पढ़ाई करी, अपना बीटेक किया, एंड हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, मेहनत करोगे तो हो जाएगा। इट डजंट मैटर, मतलब मैं आपको सही बताऊं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप मेहनत करने के लिए रेडी हो, जीरो से स्टार्ट करने के लिए रेडी हो, थिंग्स आर पॉसिबल। यस ऑफ कोर्स आपको थोड़े से ज्यादा एफर्ट्स करने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ेंगे, बट इम्पॉसिबल नहीं है।